गाइस वेलकम टू माय चैनल एसएससी नॉलेज। गाइस अभी एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट में एक नोटिस अपडेट किया गया है एसएससी के द्वारा, जहां पर आपका फिर से देखिए सेंटर एग्जामिनेशन सेंटर चेंज करने का ऑप्शन दिया गया है। इस बार जो है आपका एसएससी सीएचएसएल 2018 का स्किल टेस्ट या टाइपिंग टेस्ट का जो एग्जामिनेशन सेंटर है उसको चेंज करने का ऑप्शन दिया गया है। आपको पता है कि कोविड-19 की वजह से जो है आपका पेंडिंग जो एग्जामिनेशन है, हर एक एग्जामिनेशन में आपका एसएससी के द्वारा जो है आपका सेंटर चेंज करने के लिए ऑप्शन दिया गया था। तो काफ़ी स्टूडेंट ने रिक्वेस्ट किया था कि सर आपका जो है एसएससी सीएचएसएल 2018 का टाइपिंग टेस्ट के लिए भी आपका सेंटर चेंज करने का ऑप्शन देना चाहिए। तो देखिए एसएससी ने आप सबका बात मान लिया है और आपको जो है एक मौका दिया गया है कि आपका एग्जामिनेशन सेंटर चेंज किया जाएगा। आप जिस स्टेट से बिलोंग्स करते हैं उस स्टेट से आपका एक ना एक सेंटर जरूर रहेगा एसएससी के, जहाँ तक मुझे पता है, क्योंकि वहाँ पर कहा गया था कि देखिए आपका हर एक स्टेट में एटलीस्ट वन सेंटर जरूर होगा। किसी किसी स्टेट में 2-3 भी सेंटर हो सकता है, लेकिन एक स्टेट में एक सेंटर तो जरूर होगा। तो आप लोग जिस स्टेट से बिलोंग्स करते हैं उसी स्टेट का सेंटर चूज आप कर सकते हैं। तो उसके लिए डेट रखा गया है, आप देख सकते हैं 29 अक्टूबर से लेके 1 नवंबर 2020, मतलब कल से स्टार्ट हो जाएगा और आपको 1 नवंबर से पहले आपको सेंटर चेंज करना है। तो जो लोग इंटरेस्टेड है, मतलब जिसको चेंज करना चाहिए, वो लोग ज़रूर चेंज कर दीजिएगा। क्या करना है आप लोग देख लीजिए। पहले मेरा, अगर आपको पता नहीं है, ऑलरेडी वीडियो है, स्टेप बाय स्टेप मैंने दिखाया था। जब सीएचएसएल 2019 का एग्जामिनेशन का सेंटर चेंज करने का ऑप्शन दिया गया था, तब मैंने स्टेप बाय स्टेप मैंने समझाया था कि कैसे आपको चेंज करना है। तो अभी जो है वो वाला वीडियो का लिंक मैं दे दूंगा, नहीं तो आप लोग यहाँ पर देख लीजिए। पहले आपको जो है एसएससी का ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है, ssc.nic.in पर जाना है। उसके बाद रजिस्ट्रेशन नंबर, आपने जब एप्लीकेशन किया होंगे आपने, तब आपको एक रजिस्ट्रेशन नंबर एंड पासवर्ड मिला होगा। तो उस रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड को यूज़ करते हुए आप लोग लॉगिन कीजिए और लॉगिन करने के बाद आपका प्रोफाइल खुल जाएगा। वहाँ पर देख लीजिएगा आपका सेंटर चेंज करने का ऑप्शन दिया जाएगा। तो कल से जो है आपको चेंज करने का ऑप्शन मिलेगा, आज से नहीं मिलेगा। तो कल जो है आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा और जिसको लगता है कि सेंटर चेंज करना चाहिए तो चेंज कर दीजिएगा। तो चलिए यही अपडेट देना था। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि एसएससी रिलेटेड ऐसे ही आपको अपडेट मिलता रहे। तब तक के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में।